Hello dear students, welcome to the class today. So children, you know, we are carrying on with this second chapter in political science, constitutional design, where we are talking about the constitution and the conditions in which the constitution is framed. Making a constitution is a big task, very big work. I mean, the countries where the task takes place, jahan pe bhi ye sab kaam hota hai, lot of struggle is involved. The people have to struggle to such an extent that many times people have to lay down their lives. Apni zindagi se bhi haath dhona padta hai. That is there. And Nelson Mandela jaise ki. Every time I am giving the example of Nelson Mandela because he is the person who has faced the wrath of discrimination to such an extent that he had spent 28 years in jail. 28 saal jail mein. Yes, children, but that's the truth. So he came out and finally 1994 mein, 26th April ko, he was declared as the president and national flag of the Republic of South Africa was unfurled, jisme ki a new democracy was born, new democracy was formed. So here you see, here we see, here we understand that discrimination and subjugation can be accepted to some extent. Kuch had tak to usko swikar kar sakte hain log, but every time and any time it cannot be accepted. Got it? So the discriminatory practice that was there, it ended, and Nelson Mandela, his statement we discussed in the last class, that he was saying ki I believe in the goodness of others. Matlab mere saath jo bura bhi karta hai na, uske saath bhi main achha hi vyavhar karta hu. Yes, here I would like to share one thing, one small story. I know you all are kids and you all love story. So a story, me actually, it is an incident from Nelson Mandela's life. Nelson Mandela, when he was in jail, so there was a jailer in the prison where he was. Wahan pe there was the in charge of that jail, the jailer who was there, he was very rude to Nelson Mandela. Jab bhi wo pani mangte the, to ye, he used to go and throw water on his face, lekin pyaase rehte the, but he never offered him water. When he became president, at once they went to a restaurant for dinner. When he went to that place, that person was also there. One person was there. Ye inko dekh ke itna dar rahe the. He was very scared ki bhai god, president is there, president is there. So he asked his bodyguards, of course, now he's the president. He asked his bodyguards, please call that man and ask him to come and sit here and have dinner with us. So they went there and they said, ki, why are you getting so scared? The president is asking you to, he's offering you a seat and a position. Please go and sit with him and have dinner. That person was shaking. And he had the dinner, but he was very uncomfortable. Aankhe niche kiye hue the. He was unable to see the president. Wo unse baat karne ki koshish kar rahe the, but he was unable to talk even. So when he went, Nelson Mandela's wife asked, ki, what happened? Why he was so scared? And why he was bullied? When I was in jail, he was the jailer. And he has beaten me. And he has mistreated me. Paani mangta tha, to he used to pee on me. Matlab, jitna bura wo mera kar sakta tha, he has done it. He has done it. Lekin that was his time. That was a gone time. But today I am having the dinner. I know this person, so I felt I should have dinner with him. Imagine. Imagine the greatness. I would have been there. I am not. I don't have that kind of a magnanimity. I would have said, ki isko to wo bilkul khana mat do, usko yahan se bahar nikal do. I can't like, because it's very difficult. And forgiving your enemy. Forgiving your enemy is a very big task. But then great people do this. Jo mahan log hote hai na, wo ye kaam karte hai. Okay, so
न्यू डेमोक्रेटिक साउथ अफ्रीका वॉज मेड, ब्लैक लीडर्स अपील टू द ब्लैक पीपल. जो लीडर्स बने दे सेड टू दैट वाइट्स टू फॉरगिव द वाइट्स. न्यू कॉन्स्टिट्यूशन वॉज मेड इन अफ्रीका. अब जो कॉन्स्टिट्यूशन बना, अब जो गवर्नमेंट बन रही थी, इट वॉज ऑल ब्लैक गवर्नमेंट. काफी दिन तक सहा, लेकिन अब तो अपार्थिड खत्म हो गया. तो नाउ द ब्लैक लीडर्स अपील, उनके कंट्री में जितने भी ब्लैक्स थे उनके सामने हाथ जोड़ के उनसे अपील किया, अपील्ड द ब्लैक मैन टू फॉरगिव द वाइट्स. दे सेड, इन्होंने कहा, हाँ ठीक है, गलती कर दी, हो गया, बट द टाइम द बाइगॉन्स आर बाइगॉन्स. उसको लेके इनके साथ कभी भी बुरा व्यवहार नहीं करना है. ओके, जस्ट फॉरगिव द वाइट्स फॉर ऑल द एट्रोसिटीज दैट दे हैव डन. जितना भी अत्याचार किया है उसके लिए इनको क्षमा कर दीजिए. एंड दे सेड लेट अस बिल्ड अ न्यू साउथ अफ्रीका बेस्ड ऑन इक्वालिटी ऑफ ऑल रेसेस एंड मेन एंड वुमेन. Making new South Africa with equality of all races, men and women. हर एक को इक्वालिटी मिलनी चाहिए. एवरीबडी शुड गेट अ चांस फॉर एन इक्वल ट्रीटमेंट. एंड डेमोक्रेटिक वैल्यूज होना चाहिए. देयर शुड बी सोशल जस्टिस एंड ह्यूमन राइट्स. सोशल जस्टिस एंड ह्यूमन राइट्स. एक इंसान का जो अधिकार है वो उसको जरूर मिलना चाहिए. Any person's rights should be given to him and democratic value should be there, social justice should be there and human rights. Ab the party, jo party wahan pe rule kar rahi thi through oppression and brutal killings, the party let the freedom to struggle sat together to draw a common constitution. ब्लैक्स की पार्टी एंड द व्हाइट्स पार्टी दोनों साथ में मिलके दोनों ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया. ब्लैक्स वेर वेरी गुड. ठीक है, द पार्टी बोथ द ब्लैक्स एंड व्हाइट्स टुगेदर मेड द कॉन्स्टिट्यूशन. इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की रचना की एंड ऑन अ बिग बैनर इन अ वेरी बिग वे. दे ट्राई टू फाइंड आउट अ गुड कॉन्स्टिट्यूशन वेयर ऑल दीज थिंग्स आर देयर. देयर शुड बी जस्टिस, ह्यूमन राइट्स शुड बी देयर, ब्लैक एंड व्हाइट्स साथ में मिलके रहें, इक्वालिटी होनी चाहिए. दो साल तक, टू ईयर्स, यू नो मेकिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट अ डेज वर्क, नॉट अ मंथ्स वर्क. बहुत टाइम लगता है, लॉट ऑफ एनर्जी इज इन्वॉल्व, लॉट ऑफ पीपल आर इन्वॉल्व. सो टू इयर्स ऑफ डिस्कशन वॉज देयर एंड डिबेट. दे केम आउट विथ वन ऑफ द फाइनेस्ट कॉन्स्टिट्यूशंस द वर्ल्ड एवर हैड. इतना अच्छा कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने बनाया. फाइनली आफ्टर डिस्कशन फॉर 2 years, they came up with the finest constitution
फॉरवर्ड, सबसे अच्छा एग्जाम्पल सेट किया इन्होंने ये बना के, इट गिव्स, अब इसमें क्या क्या, व्हाट वी आर द मेन प्रोविजंस, क्या चीजें इसमें इंक्लूड थी, द सिटीजन्स इट गेव टू द सिटीजन्स मोस्ट एक्सटेंसिव राइट्स अवेलेबल इन एनी कंट्री, किसी भी कंट्री में इतने अधिकार किसी भी को भी नहीं मिले हैं, हर कंट्री में थोड़ा बहुत वो रहता है. New constitution that was made, it had got some of the best qualities that is not found in any other constitution in the world. पूरी दुनिया में ऐसा constitution कहीं नहीं है जो कि बाद में South Africa के लिए बनाया गया. The one that was made in South Africa. Got it? It gave rights to all its सिटीजन्स, सारे सिटीजन्स को हर तरीके का राइट मिला. एंड देयर हैज टू बी अ सॉल्यूशन टू ऑल दी प्रॉब्लम्स, नो बडी शुड बी एक्सक्लूडेड, नो वन शुड बी ट्रीटेड एज अ डीमन, नो बडी, हर एक को साथ में लेके चलना है, नो बडी शुड बी एक्सक्लूडेड or treated as a demon. कोई भी राक्षस नहीं है, nobody is a demon. तो ये जो है, this treatment has to be given, this equal treatment has to be given to each and every person. And they agreed that everybody should become part of this solution. इसका हल सबको निकालना है. And whatever they might have done or represented in past, preamble was made in South African constitution, which is talking about all this spirit. Okay? किसी को भी, मतलब even the blacks should be also very considerate to the whites. Whites को तो अब अत्याचार करने का कोई अधिकार नहीं रह गया था. Everybody should try to find out solution to all problems. Everybody should try to find out a solution to all problems. हर एक प्रॉब्लम का कुछ ना कुछ सॉल्यूशन जरूर निकल के आना चाहिए. प्रियाम्बल वॉज मेड, प्रियाम्बल इज जस्ट लाइक द जिस्ट, पूरा कॉन्स्टिट्यूशन में जो दिया हुआ है उसका पूरा निचोड़ जो है वो प्रियाम्बल में रहता है. प्रियाम्बल वॉज मेड विथ कॉन्स्टिट्यूशन, इसी कॉन्स्टिट्यूशन के साथ प्रीएम्बल भी इन लोगों ने बनाया. एंड साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन है, इट इज इंस्पायरिंग द डेमोक्रेट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया को इससे बहुत इंस्पिरेशन मिला. इट इंस्पायर्स द डेमोक्रेट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड, पूरी दुनिया के लोग जो हैं इससे बहुत ज्यादा प्रभावित हैं. एंड दे अंडरस्टैंड एंड दे ट्राई टू इम्बाइब द काइंड ऑफ थिंग्स दैट आर मेंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका. स्टेट डिनाउंस्ड बाय द एंटायर वर्ल्ड स्टिल रिसेंटली, आज तक क्या हुआ, इट इज एज द मोस्ट अनडेमोक्रेटिक वन, कभी क्या था, इज नाउ सीन एज द मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी. The state which was most undemocratic once upon a time is seen as most democratic.
टुडे। आज इसको सबसे ज्यादा डेमोक्रेटिक कंसिडर किया जाता है एंड ये क्या हुआ, क्यों पॉसिबल हुआ, हाउ वॉज इट पॉसिबल, बिकॉज ऑफ द डिटर्मिनेशन। चाहत होनी चाहिए, वो मजबूत इरादे होने चाहिए, डिटर्मिनेशन ऑफ द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका टू वर्क टूगेदर। अगर जब ये पावर में आए तो दे शुड हैव ऑल्सो सेड, अच्छा बड़ा बुरा व्यवहार किया है, नाउ वी विल ऑल्सो शो यू। दे डिड नॉट हैव दैट एटीट्यूड, अ सेंस ऑफ कंसिडरेशन टूवर्ड्स द अदर कम्युनिटी ऑल्सो। व्हाइट्स के तरफ इनका एटीट्यूड बहुत ही अच्छा था। द पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका दे वर्क टूगेदर टू ट्रांसफॉर्म बिटर एक्सपीरियंस इन टू द बाइंडिंग ग्लो ऑफ अ रेनबो नेशन। बाइंडिंग करके रखा इन्होंने, इट बिकेम द रेनबो नेशन। रेनबो में सात रंग होते हैं, वैसे ही मतलब ऑल कलर्स वेर लिविंग टूगेदर। मंडेला सेड दैट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका स्पीक्स ऑफ पास्ट एंड द फ्यूचर, पहले जो हो चुका है आने वाले दिनों में जो होगा। ऑन द वन हैंड इट इज सॉलिड पार्ट, जब जहां पे की साउथ अफ्रीकन्स आर वेरी मच अ पार्ट ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन, हाउ दे हैव मेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाट ऑल एफर्ट्स हैव बीन टेकन, इट शुड बी ऑलवेज रिकॉग्नाइज्ड, दिस इज सेड। ये इनका स्टेटमेंट, नेल्सन मंडेलाज स्टेटमेंट इज गिवन एवरीवेयर, बिकॉज साउथ अफ्रीका में द काइंड ऑफ गवर्नमेंट दैट इज देयर, द काइंड ऑफ सिस्टम दैट पीपल फॉलो, इट हैज बीन वेरी मच बाय द इंस्पिरेशन ऑफ नेल्सन मंडेला जी। तो नेल्सन मंडेला की इंस्पिरेशन पे जो इतनी सारी चीजें हुई हैं, उसको लेते हुए द पीपल आर थिंकिंग इन अ न्यू मैनर, द पीपल आर टॉकिंग अ न्यू वे दैट इज टू बी अंडरस्टूड। अब क्या हुआ कि समझो, व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड नाउ इज, क्योंकि देखो इफ अ कंट्री इज डेमोक्रेटिक, हाँ, कंट्री इज डेमोक्रेटिक तो कॉन्स्टिट्यूशन तो होना ही चाहिए। देयर हैज टू बी अ कॉन्स्टिट्यूशनल सेटअप इन अ डेमोक्रेटिक कंट्री। सो द नेक्स्ट टॉपिक इज टॉकिंग अबाउट व्हाई डू वी नीड अ कॉन्स्टिट्यूशन, क्या सच में चाहिए, आपको क्या लगता है कि क्या हमको सच में कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत है? यस चिल्ड्रन, देश में नहीं तो कुछ भी नहीं रहेगा। कॉन्स्टिट्यूशन जो है, अगर देश एक शरीर है तो कॉन्स्टिट्यूशन उसकी आत्मा है। आई एम जस्ट सेटिंग एन एग्जाम्पल, आई एम जस्ट बींग अ बिग लिटिल बिट पोएटिक, बट देन दैट्स द रियालिटी कि द कंट्री कैन फंक्शन ओनली इफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज वर्किंग इज गुड। A good constitution leads the country towards progress. Okay? South African example humne dekha. It is a very good way to understand why we need a constitution. Sabko saath mein leke chalna. Everybody should be given equal importance. Everybody should be given a lot of importance. The oppressor and oppressed in this new democracy plan to live together. Okay? एज इक्वल्स। ऑपरेसर जिन्होंने कभी इनको बहुत डराया सताया था, एंड जो बहुत दबे थे सताए गए थे, ऑपरेसर एंड द ऑप्रेस्ड डिसाइड टू लिव अ हार्मोनियस लाइफ। सो इट वॉज बहुत आसान काम नहीं था, इट वॉज नॉट ईजी फॉर देम टू ट्रस्ट ईच अदर। साउथ अफ्रीकन Constitution is a good example to understand that oppressor and oppressed, matlab jo oppressed can live together, साथ में मिलके रह सकते हैं, जो जिनको सताया गया है, जो सताए गए हैं, लिव टुगेदर, एक साथ प्रेम के साथ ये लोग जरूर रहेंगे और रह सकते हैं। साथ में रहने का बहुत सारा फायदा है, देयर इज लॉट ऑफ बेनिफिट
दे वॉन्टेड टू सेव गार्ड देयर इंटरेस्ट, अपने अपने भलाई चाहते थे, दे वॉन्टेड टू सेव गार्ड, अपना जो भलाई थी, अपना इंटरेस्ट था, अपने तरीके से साथ में मिलके चलने की जो एक ललक थी, that had taken them together. Black majority was keen to ensure that democratic principle of majority rule was not compromised. Black population did not want to compromise with all situations. ये जो है, जो conditions जैसी है, whatever is the condition, it should remain the way it is. And majority तो black है ना, black population with all situation. अब ये नहीं थी, ये नहीं कि अब आप कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे हैं तो व्हाइट पीपल अपनी शर्तें रखेंगे और ये उन शर्तों को मानते चले जाएं. दे सेड डोंट. थोड़ा सा उनको अपनी बातें भी मनमानी थी. मनमानी वाली बात नहीं है, मतलब दे वांटेड कि फुल जस्टिस. अभी तक जो अन्याय हुआ है उस अन्याय को हटा के वो अपने लिए न्याय चाहते थे. एंड इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट द ब्लैक्स वॉन्टेड. व्हाइट क्या चाहते थे? अभी तक तो बहुत बहुत रूल किया है, बहुत अत्याचार किया है. दे वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट देयर प्रिविलेजेस ऑफ प्रॉपर एंड प्रॉपर्टी. ब्लैक वॉन्टेड सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस. ठीक है, व्हाइट वॉन्टेड टू प्रिजर्व देयर प्रिविलेजेस एंड प्रोटेक्ट देयर प्रॉपर्टी. काफी प्रॉपर्टी बनाई थी ना उन्होंने, सब ब्लैक्स का सारी चीजों पे कब्जा करके they have been ruling on the people. logo ko sata ke dara ke kafi sari cheezon ke upar inhone kabza kiya hua tha. to dono cheezon ko ye whites apna rights chahte the, blacks apna whites apna protection chahte the, blacks apne rights chahte the. is tarah se long discussions were there. Dear students, today we tried to understand the constitution framing that was done in South Africa. Apartheid, the struggle, apartheid, it is the racial discrimination that was very unique to South Africa. Black people were treated very badly by the whites. Long struggle was there and it went on for a very long period. A large number of white people settled in South Africa. They became the local rulers and the system that was there. Black people had to struggle a lot for their basic rights. That is what we have understood. And while we also tried to understand that while framing the constitution, the blacks have taken proper care about the whites. नेल्सन मंडेला जी के बारे में भी पढ़ा हमने. वन ऑफ द ग्रेटेस्ट एंड इंस्पिरेशनल फिगर्स इन द इंडियन हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑल्सो. सो प्लीज रिमेंबर दीज नेम्स चिल्ड्रन. टुमारो वी विल बी कमिंग विद द न्यू टॉपिक्स. टिल देन थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू.